Assalamu alaikum, everybody. Good evening. Thank you very much for your positive response, overwhelming response. I'm here yet again with one of the most awaited sessions. I'm super excited for today's sessions. As you all know, I announced it last week that this session will be on music today. We will be talking about the importance of music in education, a very interesting, important area that we generally do not take much into account. I'm very, very happy to have somebody here as my guest. It is such a good feeling when you invite your own students. So I have Arsalan Ahmed with me here. Arsalan is, and was, I won't call him is, Arsalan was my student. I taught him a few years back. Then we were not in touch, and I really want to share this, that suddenly somehow for a professional endeavor we met together, and since then we are connected. So a little input about Arsalan before I give him the mic to talk. But Arsalan is a teacher. Well, very first thing, let me tell you everybody, he's a teacher, he teaches mathematics. But besides being a teacher, Arsalan is a musician. He makes music, he is a guitarist, he sings, and he's very much into teaching education to music to students. So thank you very much, Arsalan. It is such a privilege for me to have you here. I am really, as I told you, I'm really super excited for this session. So to begin with, would you please introduce yourself to everybody? Thank you very much. वैसे इतना सारा आपने तारीखों के पुल बांध दिए. मैं किरण, मैं अभी भी आपका ही स्टूडेंट हूँ और हमेशा रहूँगा इंशाल्लाह. खैर, इन्होंने कुछ ज़्यादा बोल दिया, इतना कुछ है नहीं. अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ, I myself is a teacher and I've been teaching since last 8 years up till now. And yes, ये जो music and education दोनों की बात हो रही है, बिल्कुल ऐसा ही है. ये दोनों ही जब से साथ साथ चल रहे हैं और अब तक अल्हम्दुलिल्लाह साथ लेके चल रहा हूँ. Like actually music has helped myself a lot in myself, my grooming and everything related to the education. Either मैं कभी किसी को पढ़ा रहा हूँ तब भी, और अगर अपने लिए मैं अपने दिमाग की बात करूँ, अपने खुद के स्ट्रेस रिलेशन की बात करूँ, या मैं अपने पर्सनल लाइफ की बात करूँ, तो उसमें भी मुझे काफ़ी काफ़ी हेल्प मिलती रही है. तो ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था. वो तो बाकी तो मैम किरण इतना कुछ बोल चुकी हैं मेरे बारे में, तो मुझे और बोलना जरूरत नहीं पड़ती. जरूरत ही पड़ेगी. चलो, बहुत शुक्रिया अरसलान. आई थिंक दिस इज अ गुड बिगिनिंग. अच्छा, माय व्यूअर्स हु हैव स्टार्टेड फॉलोइंग मी, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर. दिस इज टुडेज सेशन इज स्लाइटली अ डिफरेंट वन. दिस इज मोर ऑफ एन इंटरव्यू. आई विल बी आस्किंग अरसलान सर्टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दैट वी एज टीचर्स एंड स्पेसिफिकली एज पेरेंट्स और एडल्ट्स कैन यूज. यू नो, ही इज गोइंग टू टॉक अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन फ्रॉम डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स. All right, and from there, if you people, as always, as I always request you all, if you have any comments, any queries, any questions, please feel free to write in our comment box. We will definitely be taking them. कोई सवाल अगर इस तरह का हुआ कि जिसका जवाब हमें बीच में दौराने गुफ्तगू देना है, तो हम वो भी देंगे. लेकिन generally जो मेरे webinars का एक platform, एक system बना हुआ है, कि I generally take the sessions questions at the end of the session, because that's it slightly, you know. easier to answer. आप लोगों के लिए, आप सब लोगों के लिए एक छोटा सा हमने आज एक exciting prize कह ले या एक exciting element कह ले इस session में रखा है, जो अरसलान बिल्कुल end में या हो सकता है बीच में आपके लिए कुछ interesting share करेंगे. So let's start. Everybody, please feel free, as I always say, please feel free to write your comments. Please feel free to write your questions. Okay, I can see a lot of people saying hi. Hello Seema, hello Huma, Ibtisam, hi Amna, hi Bushra, hoping to learn something innovative. Absolutely yes. And that, yes, I assure you, from the very beginning of the session, you will learn a lot from my, I won't call him my student, but my co-teacher today. No. So Arsalan, my... I am a student. Chalo, thank you so much. That's so sweet of you. That's very gracious of you. By saying so, chalo, to begin with, I am going to start off with my very first question, Arsalan. Acha, this session specifically, everybody is going to be bilingual. It will not be purely in English. Hum koshish karenge ki Urdu aur Angrezi ka istemal saath saath kare. Please apne sawalat hame zarur likh ke bheje, aur ye zarur sochega ki as parents and as teachers, hum kaise music ko istemal kare apne students, apne bachon ki तालीमी सरगर्मी के लिए. इस बात को जरूर अपने जहन में रखिएगा, और फिर उसके पेश नजर आपसे सवाल को हम देखेंगे.
मेरा पहला सवाल आपसे अरसलान ये है कि हाउ डू यू थिंक एज अ म्यूजिशियन एंड आल्सो एज अ मैथमेटिक्स टीचर, अ वेरी रेयर कॉम्बिनेशन आई वुड से, हाउ डू यू थिंक म्यूजिक, यस, हाउ डू यू थिंक म्यूजिक हेल्प्स इन स्टिम्युलेटिंग ब्रेन डेवलपमेंट इन चिल्ड्रन? अच्छा, ये एक बहुत ही कहना चाहिए बड़ी जबरदस्त चीज है जो बेसिकली जो चिल्ड्रन है, जो हमारे बच्चे हैं या जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनकी ब्रेन डेवलपमेंट में बड़ा काम आता है। वो ये है कि बेसिकली जब कोई बच्चा म्यूजिक से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है, उसको ये बताया जाता है कि बेसिकली जो आप म्यूजिक जो सुन रहे हो या आप जब जब प्ले करोगे वो किस तरीके से आपकी लाइफ डेली लाइफ चीज़ों में या तमाम जो पर्सनल मैटर्स हैं वो किस तरह आपको इंटीग्रेट करके देगा। जो बच्चा आपके 5 से 10 साल या 10 साल से जब 15 साल की उम्र तक जो पढ़ रहा होता है तो बेसिकली उसको मुस्तकिल जो है उसके जो ब्रेन है और जो उसके जो लर्निंग सेल्स हैं, जो डेवलपमेंट सेल्स हैं वो मुस्तकिल बढ़ रहे होते हैं। उससे उस सिनेरियो में क्या होता है, अगर आप उसकी लाइफ में म्यूजिक इंट्रोड्यूस करवा देंगे तो होगा क्या, बच्चा एक पहली बात तो वो एक साथ दो अलग अलग चीज़ों या दो अलग अलग डायनामिक्स को सीख रहा है पहली बात। दूसरी बात, जब वो म्यूजिक की तरफ पढ़ता है और वो म्यूजिक पे अपने दिमाग को लगाना शुरू करता है तो बेसिकली अपने दिमाग को तमाम चीज़ों से हटाकर एक जगह फोकस रखना जानता है। सबसे बड़ी बात, उसमें फोकस आ जाता है, उसकी लाइफ में डिसिप्लिन आ जाता है बहुत सारा। तीसरी बात, अगर अगर तो उसमें मैथमेटिकली मैथमेटिकल स्किल्स में अगर कम है या हल्का है तो वो म्यूजिक कैसे उसको हेल्प करता है, क्योंकि हम जब म्यूजिक प्ले करते हैं या हमें कोई भी नोट प्ले करते हैं या कोई कॉर्ड प्ले करते हैं तो उस स्पेसिफिक एरिया में या उस स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में हम अपने दिमाग को ये बता रहे होते हैं कि हमें किस तरह एडिशन और सब्ट्रैक्शन को अंजाम देना है, हमें कितनी बार किसी म्यूजिकल नोट को प्ले करना है, कितनी पावर से, कितनी स्ट्रेंथ से, और वो कब तक प्ले होगा और उसमें हम आगे कितना बार चेंज करेंगे, कितना प्लस माइनस करेंगे। ये चीज़ें जब बच्चे में आने लगती हैं तो ऑटोमेटिकली अपने पर्सनल लाइफ में भी वो बहुत सारा चेंजेस देखने लगता है। जब इस तरह चेंज करता है तो फिर वो एजुकेशनली भी और अगर वो स्कूल में भी पढ़ रहा है या उसके टेस्ट वेस्ट में मार्क्स कम आते हैं तो वो आप देखेंगे उसमें बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस आने लगेगा, वो सीखने लगेगा चीज़ों को, वो दुनिया को अलग अंदाज से देखने लगेगा। और जब उसमें ये चीज़ आ जाएगी तो देखिएगा कि वो दोनों ही अलग अलग जो डायनामिक्स चल रहे हैं म्यूजिक और एजुकेशन, वो दोनों में ही एक्सेल करने लगेगा और बढ़ने लगेगा अभी तरह। ऑल राइट, थैंक यू अरसलान। अच्छा, आपसे दूसरा सवाल ये है कि ये तो आपने बताया कि ब्रेन स्टिमुलेशन और माइंड स्टिमुलेशन एक ऐसे अमल है जो हम सबके लिए बहुत ज़रूरी है, और आपने जो एक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट की बात की कि हाउ कैन वी टीच डिफरेंट काइंड ऑफ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स थ्रू म्यूजिक, क्या आप मुझे कुछ एग्जाम्पल्स शेयर करेंगे कि किस तरीके से टीचर्स या जो आज स्पेसिफिकली आजकल की कोविड सिचुएशन है इसमें हम सब घरों पे हैं तो हम एज अडल्ट एज पेरेंट्स कैसे बच्चों को सिखाएं मैथमेटिकल इंटीग्रेशन या कॉन्सेप्ट्स थ्रू म्यूजिक? Few examples if you can share, please. अच्छा, मुझे इस बात का तो पूरा यकीन है कि आप सब लोगों ने, मतलब मेजॉरिटी पीपल ने पियानो प्ले करते हुए लोगों को लाजमी देखा होगा, बिल्कुल देखा होगा। वो म्यूजिक जो है पियानो का हर जगह चलता है, हर गानों में और हर जगह, मतलब अगर हम बच्चों की क्लासेस, छोटी क्लासेस की बात करें या अगर थोड़ा हायर ग्रेड्स पर जाएँ तो हर जगह पियानो प्ले होता है, वो देखा होगा लाजमी। जो पियानो के नोट्स हैं, जो उसकी वायर हैं, जो इसकी स्ट्रिंग्स अटैच हुई हैं, वो भी कुछ ना कुछ डायामीटर्स और कुछ ना कुछ लेंथ और विड्थ लेकर चल रही है। जब कोई हम लोग जो नोट्स प्ले कर रहे होते हैं, पियानो प्ले करते हैं स्पेसिफिकली, गिटार को छोड़कर से अगर पियानो की बात करूं तो पियानो की जो कीज प्रेस, हमें जो की प्रेस करनी होती है उनका हमें खास ख्याल रखना पड़ता है कि हम उनकी कितने ज़्यादा प्रेशर रखें कीज को। अगर हम उन कीज को हार्ड प्रेस करेंगे तो जो म्यूजिक प्ले होने वाला है वो बहुत ज़्यादा हार्श साउंड करेगा और वो ऐसा लगेगा बहुत एग्रेसिव है। अगर उन्हीं कीज़ को हम सॉफ्ट प्ले करेंगे तो वही कीज़ हमें ये बताएंगी कि हम एक गाने में किस तरह फील ला रहे हैं। अच्छा, अगर इस चीज़ को मैं कनेक्ट करना चाहूँ मैथमेटिक्स से, वो ऐसे है कि अब जैसे कि एक सॉन्ग है और उसमें 4 अलग अलग नोट्स पे गाना प्ले हुआ है, ठीक है। जब एक गाना पियानो प्ले हो रहा है तो एक म्यूजिशियन के दिमाग में एक चीज़ चल रही होती है कि यार मैंने ये जो गाना है, जो मैंने नोट प्ले किया है, वो मैंने 2 बार करा है, 3 बार करा है, पहली बात। तीसरी बात, दूसरी बात ये कि वो जो नोट प्ले कर रहा हूँ मैं या जो मेरे साथ जो कोर म्यूजिशियन है वो जो नोट प्ले कर रहा है, वो उसको कितनी बार उस कीज को बार बार प्ले प्रेस करना है और नहीं करना है।
ये काउंटिंग मुस्तकिल आपके दिमाग में चलती रहनी चाहिए। एक म्यूजिशियन भी बहुत जरूरी है। सबसे मेजर पार्ट म्यूजिक का वो ये है कि आपके दिमाग में टेम्पो और मेट्रोनोम चलना चाहिए। नाउ व्हाट इज मेट्रोनोम? मेट्रोनोम का मतलब ये होता है कि एक नोट कितने सेकेंड तक चलता रहा और उसके बाद वो कब उसमें ऑफ आया, या वो यानी कि वो हट गया, नेक्स्ट नोट आया, या वो उस नोट को कितनी बार एक ही गाने में प्ले होना चाहिए और कितने सेकंड्स तक होना चाहिए, ये काम मेट्रोनोम करती है। मैं अब तक जो काम करता रहा हूँ म्यूजिक से रिलेटेड, जो भी काम करता रहा हूँ, वो मुझे इसमें बड़ी हेल्प मिली है। अगर मेरे दिमाग मेट्रोनोम चल रहा है मुस्तकिल, नो मैटर आपके अराउंड कुछ भी चल रहा हो, लेकिन अगर आपके दिमाग में क्लॉक चल रही है और क्लॉक के टिक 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 मुस्तकिल चल रही है, तो आप कभी भी इस चीज़ से हटोगे नहीं। तो ये चीज़ मैं क्या समझता हूँ कि मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बड़ी हेल्प करेगी आपको। थैंक यू अरसलान, अगेन इंडीड अ वेरी गुड आंसर। अच्छा, बिफोर आई मूव ऑन टू द अदर पार्ट, देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम वन ऑफ आवर व्यूअर्स। Seema is asking if you could kindly respond to it, because this is related to what we have just shared. Seema is saying that by playing music, the only thing that we implement in schools is singing, right? So which is those songs that are not of least interest to children? Now my question is, when you talk about music, what exactly does it encompass? Is it just playing an instrument or much beyond that? वेरी वैलिड आंसर, वेरी वेरी वैलिड आंसर क्वेश्चन। आई मस्ट से सीमा कि हमारे यहाँ स्कूल्स में या तो बच्चों को नर्सरी राइम सिखाई जाती है, बहुत से बहुत गाना सिखा दिया जाता है, बट उसको स्कूलिंग से या एजुकेशन से रिलेट नहीं किया जाता, कनेक्ट नहीं किया जाता। सो अरसलान, योर पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस वन। अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये बात समझाऊँ कि म्यूजिक जो हम लोग हमारे एशियन कंट्रीज को ले लो सकते हैं, अगर मैं बियॉन्ड ना जाऊँ, यूरोप में ना जाऊँ, एशियन कंट्रीज में मसला ये है कि हम म्यूजिक को ऐसा समझते हैं कि ये बहुत छोटी सी फील्ड है और इसमें से कुछ नहीं बात होती है कि एक बंदा म्यूजिशियन बन जाए और वो थोड़ा एक आध नोट या एक आध गिटार के कुछ नोट सीख ले, पियानो थोड़ा सीख ले, तो वो म्यूजिशियन कहलाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं। मैं आपको सिर्फ एक बार बताऊँ, अगर मैं आपको सिर्फ एक नोट बता दूँ, एक नोट, और ये बात ये बोल दूँ कि इस एक नोट पर ही आप पूरा गाना एंड कर सकते हो, तो आप मेरे पास यकीन करेंगे? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेकिन जब आपको ये बताऊँ कि उस एक नोट के सात अलग अलग हिस्से होते हैं जो आप हर इंस्ट्रूमेंट के से प्ले कर सकते हैं, और वो सात अलग अलग हिस्से हैं, वो पूरी एक अलग यूनिवर्स है। उसमें कहाँ कहाँ से एक नोट प्ले हो रहा है, उसमें कितनी स्ट्रिंग्स इस्तेमाल हो रही हैं, कितनी बार आपको ऑफ स्ट्रिंग लेनी है, कितनी बार ऑन स्ट्रिंग लेनी है, ये एक अलग ही दुनिया है पूरी। हम लोग जो है कि प्रॉब्लम ये है कि हमारे जो, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा जो बैकग्राउंड होता है या हमारे जो फैमिली कनेक्शन होते हैं, हम लोग ये सोचने लगते हैं कि अगर किसी बच्चे ने, हमारे किसी स्टूडेंट ने या हमारे किसी घर के बच्चे ने गिटार या कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट उठा लिया, तो हम ये समझने लगते हैं कि वो जो है जो इंस्ट्रूमेंट उसने उठा लिया वो अपने अब लाइफ वेस्ट कर देगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमें उसी पॉइंट पर, उसी वेरी ऑन द वेरी पॉइंट, हमें उसको ग्रिप करना है और उसको सही ट्रैक बताना है। ज़्यादातर हमारे 90% लोग जो फैमिलीज हैं उनमें क्या होता है, जब कोई भी एक हमारे फैमिली मेंबर को म्यूजिक की तरफ बढ़ने लगता है, तो हम उसको डिस्करेज करने लगते हैं और ये बोलने लगते हैं कि भाई तुम ये अगर फील्ड पे चले गए तो तुम अपनी करियर में आगे कैसे बढ़ोगे, या हम ये हमारे दिमाग में एक पर्सपेक्टिव होता है कि यार हमारे जो जो हमारा कंट्री है, हमारा मुल्क है, यहाँ पर म्यूजिक का इतना ज़्यादा स्कोप नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप काम को, अपने काम को पे फोकस रहें, एजुकेशन में चलती रहें, और साथ साथ ही अगर हम म्यूजिक वर्ल्ड में एंटर हो गए, इसमें भी आप अपना काम करते रहें, तो आप देखेंगे कि कुछ टाइम बाद ये दोनों चीज़ें किस तरीके से आपको इंटीग्रेट करके आगे बढ़ने में मदद करेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मेरे तो बहुत काम आई ये दोनों चीज़ें, क्योंकि जब भी कभी को करिकुलर एक्टिविटीज़ की बात आती है, तो मैं को करिकुलर में ऑब्वियसली मैं म्यूजिक करने लगता हूँ, क्योंकि ये मेरे बड़े काम आ जाता है। और अगर जब कभी भी बात आती है मेरे एजुकेशन की, तो वो मेरे टीचिंग करियर में काम आती है। ये दोनों चीज़ें मेरे बड़े काम आती हैं एक साथ साथ। तो आप बच्चों को डिस्करेज ना करें, उनको इनकरेज करें कि ये काम आप दोनों साथ के आराम चल सकते हैं। दे नीड सपोर्ट, दे नीड आर सपोर्ट, दे नीड टीचर सपोर्ट, दे नीड पेरेंट्स सपोर्ट, एंड दे नीड फैमिली सपोर्ट एज़ वेल। राइट, थैंक यू अगेन अरसलान, यू वाज स्पॉट ऑन, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, देयर इज अनदर क्वेश्चन अगेन रिलेटेड टू द वेरी सेम वन। मैं तो अपने सवालों पे आ नहीं पा रही हूं, मेरे व्यूअर्स के इतने क्वेश्चंस हैं। तो थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर टेकिंग सो मच ऑफ इंटरेस्ट इन द वन इन द टॉपिक दैट आई एम शेयरिंग विद यू ऑल। अरसलान, अनदर क्वेश्चन इज कि हम म्यूजिक सुनते हुए मेजॉरिटी टाइम इमेजिनरी वर्ल्ड में चले जाते हैं। हम जो काम करना चाह
रहे होते डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, इवन हम जब ड्राइविंग कर रहे होते हैं तो हम अपना रास्ता भूल जाते हैं. तो एजुकेशन में हम अपने आप को फोकस कैसे रखें? दिस इज अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. सो रिलेटेड, जवाब भी बड़ा इंटरेस्टिंग होगा. वेरी इंटरेस्टिंग, दिस इज सो सो रिलेटेड. बिफोर यू गिव द आंसर, इफ यू अलाउ मी, आई जस्ट शेयर समथिंग. एक टाइम था जब मैं बहुत ज्यादा पढ़ रही थी और पढ़ा भी रही थी, तो आई यूज टू वर्क 7 days a week. तो मेरे लिए जो सबसे ज्यादा रिलैक्सिंग टाइम होता था टू गिव माई माइंड और माई ब्रेन सम स्पेस वॉज वेन आई यूज टू लिसन टू म्यूजिक. तो मैं अपने पुराने गाने जो मेरी पसंद के वो लगा के और मैं थोड़ी देर के अपने माइंड को सुकून देती थी ताकि आई हैव एनर्जी एंड सम यू नो क्या कहना चाहिए कि स्ट्रेंथ बैक टू स्टार्ट माई वर्क. तो जो क्वेश्चन एहसन ने किया है वो बहुत इंटरेस्टिंग है. सलान, ओवर टू यू, प्लीज रिस्पॉन्ड. अच्छा, ये जो आप इन्होंने एहसन साहब ने बात की है कि किसी और दुनिया में चले जाते हैं और अपने इमेजिनरी वर्ल्ड में चले जाते हैं, ऐसा मेरे ख्याल से तब होता है जब आप कोई बहुत पुराने इनका आपको गम लगे हुए हो और आप बहुत कुछ दुखी किस्म के आशिक हो. नहीं, असल में मैं इसको रिलेट कर सकता हूँ. बिल्कुल ऐसा होता है अगर आप कोई बहुत सैड किस्म का म्यूजिक सुन रहे हैं. अच्छा, ये म्यूजिक तो म्यूजिक डिपेंडेंट है, मैं आपको आपको बता दूँ. जिस किस्म का म्यूजिक आप सुन रहे हैं उसी किस्म के आपका थॉट भी आएंगे. जैसे कि आपके पास म्यूजिक जॉनर है, अगर आप मेटल म्यूजिक सुनते हैं या रॉक सुनते हैं तो 110% वो आपको एक ऐसे इमेजिनरी वर्ल्ड में लेके चला जाएगा कि आपको डिप्रेशन किस्म के थॉट्स आएंगे, अजीब स्ट्रेस वाले. लेकिन अगर आप इस पे आ जाते हैं, जैसे कि रैप म्यूजिक में आ जाते हैं या नॉर्मल से फंक म्यूजिक में आ जाते हैं, तो फिर आपको जॉली टाइप की कोई थॉट्स आएंगे, आप उस इमेजिनरी वर्ल्ड में घूम रहे हो. लेकिन अगर आप ये आजकल जो बड़ा फेमस है आपके अरिजीत टाइप की म्यूजिक की तरफ आ जाएंगे, तो फिर आपको जाहिर है वो अपनी 20 साल पुरानी जो आपकी एक लव स्टोरी थी, आप उसमें उसकी इमेजिन में चलेंगे. काश वो सच हो जाता, वो काश हमारी शादी हो जाती और ये हो जाता, तो इमेजिनरी वर्ल्ड ट्रेंड होता. एक और सवाल जो मैंने आपसे पहले किया तो वही सवाल दोबारा से है कि क्या आप कुछ एक्टिविटीज आइडेंटिफाई कर सकते हैं अरसलान जो स्टूडेंट्स में एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट पैदा करें म्यूजिक सीखने के लिए. एज फार एज आई नो द कॉम्पिटिशन आर वेरी लिमिटेड, दिस इज व्हाट अ कमेंट इज. आई वुड वांट टू नो ऑफ सच प्लेटफॉर्म्स बिकॉज दे हेल्प डेवलप हेल्दी कॉम्पिटिशन. तो कोई ऐसी स्ट्रैटेजीज, कोई ऐसी एक्टिविटीज जिससे स्टूडेंट्स म्यूजिक की तरफ आए और उसको यूज भी करें और अपनी पढ़ाई में भी यूज करें. अच्छा, खरिया अभी ये बात कर रही हैं बढ़ते सितारे की. हाँ, मुझे मालूम है इसके बारे में. हमारे स्कूल से भी काफ़ी बच्चे इसमें जाते रहे हैं और काफ़ी कॉम्पिटिशन जीत कर आते रहे. अगर मैं पॉसिबल होता तो मैं उनको और आपके ऑनबोर्ड ले सकता, लेकिन खैर फिर कभी. इसके अलावा अगर आपको म्यूजिकल एक्टिविटीज रखना चाहें तो वो ये हो सकती है कि अगर कोई बच्चा को, अच्छा हम ये कर सकते हैं कि अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स दे दें हर बच्चे को और उसको हम बोलें कि हम आपको 2 महीने दे रहे हैं, ठीक है. उन 2 महीनों में आप उस इंस्ट्रूमेंट को जितना सीख सकते हैं सीखो, सही है. और उन बच्चों को ये एक टास्क दे दें कि अगर ये इंस्ट्रूमेंट आप इस लेवल तक प्ले कर सकते हो तो एग्जैक्टली 2 महीने बाद आप आपके मिलो और सबके अलग अलग कॉम्पिटिशन करवाएं, उनको देखेंगे कौन उनसे बेस्ट है और देन डिसाइड दी. थैंक यू अरसलान, बहुत सारे हैं. अच्छा जी, अगेन वही सब म्यूजिक सुनकर थॉट्स दूसरे आते हैं तो डिस्ट्रैक्शन ज़्यादा होता है, अच्छा फोकस नहीं होता. ऐसा हम आपकी इस क्वेरी को एंड में आंसर करेंगे क्योंकि जो क्वेश्चंस हमने प्रिपेयर किए वो बहुत ज़्यादा आपकी इस तरह के थॉट्स को ऑटोमेटिकली आंसर करते चले जाएंगे, राइट. तो अरसलान, माई नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, एंड प्लीज एवरीबडी I will really request and appreciate, keep on writing your questions. क्योंकि बहुत सारी दफ़ा ऐसा होता है कि जो सवाल हमारे जहन में होते हैं उसका जवाब उन आंसर्स में ही होता है जो हम दे रहे होते हैं, ठीक है. सो कीप ऑन राइटिंग योर कॉमेंट्स एंड क्वेरीज, वी विल कीप ऑन टेकिंग दैम द वे वी आर टेकिंग दैम नाउ. नाउ द सेकेंड क्वेश्चन दैट आई वॉन्ट यू आस्क इज, अरसलान आपने अपने ही जुमले में जब आप शुरू में इंट्रोडक्शन दे रहे थे मैथमेटिक्स और म्यूजिक की कॉम्बिनेशन का, तो आपने एक बात की कि इट ब्रिंग्स पीपल टुगेदर. मैं एज अ टीचर, एज एन अडल्ट जरूर जानना चाहूंगी कि हाउ डू यू थिंक म्यूजिक हेल्प्स इन कनेक्टिंग
with other people? How does it help in socializing in schools? How does it really help to be more in a collective group manner as compared to be in isolation? अच्छा, मैं अपनी अगर बात करूँ तो मैं इसका जवाब मैं अपने से रिलेट करके देता हूँ कि when in the school times I used to be a very introvert type of child. मैं बोलता बहुत कम था, मैं डरता भी बहुत था लोगों से, मैं पब्लिक गैदरिंग से बहुत डरता था, मैं सोशलाइजिंग से बहुत डरता था. तो मैं ये सोचता था कि अगर इफ़ आई स्टार्ट सोशलाइजिंग विद पीपल विद डिफरेंट पीपल स्ट्रेंजर्स अराउंड मी तो देयर माइट बी अ चांस दैट दे स्टार्ट मेकिंग फन ऑफ मी फॉर ऑफ एनीथिंग ऑफ माय एनी एट्रीब्यूट, कुछ भी हो सकता है. बट देयर केम अपॉन अ टाइम जब मैंने ये रियलाइज किया कि देयर इज समथिंग दैट आई एम गुड एट अदर देन द एजुकेशन. मैं अकेडमिकली अगर उसको बोलूँ तो उसके अलावा मेरा एक ऐसी चीज़ है जिसमें मैं अच्छा हूँ और दैट वॉज मिमिकिंग. अब जो बंदा मिमिक करना जानता है, जो बंदा चीज़ों की आवाज़ निकालना जानता है, देन ऑटोमेटिकली बिकम्स एन अ प्लस पॉइंट फॉर हिम इफ ही वांट टू चूज म्यूजिक एज अ करियर या म्यूजिक एज द साइट कहना चाहिए कि एजुकेशन के साथ. तो उस पॉइंट पर आकर आई स्टार्टेड मिमिकिंग. उसको फ़ायदा क्या हुआ कि जब कोई भी मैं सॉन्ग सुनता मेरी कोशिश ये होती है कि बिल्कुल एग्जैक्टली वही साउंड वही वॉइस निकालूँ मैं अपने अपने थ्रोट से जो वो जो जो नेक्स्ट सिंगर है जो मैं सुन रहा हूँ वो गाने की कोशिश कर रहा हूँ. जब मैं ऐसा करने लगा तो आई स्टार्टेड रियलाइजिंग कि मेरे दोस्त एकदम बढ़ने लगे. जो लोग मतलब मैं किसी भी वजह से मुझसे बात नहीं करते थे या मेरे साथ नहीं होते थे उन्होंने क्या करा, वो मेरे पास आते थे, वो बोलते थे यार वो दूसरा जो बंदा वो जो ऐड में आता है ना उसकी आवाज़ निकालने, तो फिर मैं उसकी मिमिक करके दिखाता था, वो बड़े खुश होते थे. दिस इज़ हाउ आई स्टार्टेड ग्रोइंग और मेरे फ्रेंड सर्कल बढ़ता गया. जब फ्रेंड सर्कल बढ़ा तो एक पॉइंट जब मैं यूनिवर्सिटी लेवल तक आया तो मैंने ये देखा कि मेरे पास जो कुछ दोस्त ऐसे हैं जो म्यूजिशियन खुद भी म्यूजिक करते हैं. मैं उनसे मिला और मैंने उनको बताया कि मुझे गाने वाने का बहुत शौक है, मैं ये करियर कर सकता हूँ, मुझे आकर उन्होंने कहा अच्छा. तो वन ऑफ देम मेरी मैम किरण जानती हैं, उनको पढ़ाई थी उन्होंने, तो वन ऑफ देम किरण ने कहा कि यार चलो मैं कल गिटार लेकर आता हूँ तो मैं देखते हुए तुम क्या करते हो. खैर तब तक मुझे नहीं मालूम था कि मैं मतलब गिटार वगैरह भी कुछ कर भी पाऊँगा, तो मैंने कहा यार मुझे गिटार का भी इतना आइडिया नहीं है, मैं काम करो मुझे ऐसी सुन लो, अगर तुम्हें समझ में आता है देन स्टार्ट अ बैंड और विल क्रिएट अ बैंड ऑफ आवर ओन. उसने कहा चलो ठीक है. तो बेसिकली हमारे उस उन टाइमों में हमारे पास यूनिवर्सिटी में कोई गाला वाला कुछ चल रहा था, तो वहाँ पर एक पूरा एक हुजूम था बच्चों का, स्टूडेंट्स का. मैं अलग अलग वो स्टूडेंट्स को बुला रहे थे, दे कॉल्ड मी, उन्होंने कहा कि भाई एक आपके पास एंट्री है और फ्री एंट्री है, तो उन्होंने मुझे बुला लिया. मैं वहाँ खड़ा हुआ और मैंने एक गाना गाया. जब मैंने गाना गाया तो फिर लोगों का एक अलग ही शो और लोग बड़े खुश हुए और दैट वॉज माई फर्स्ट ईयर ऑफ माई फर्स्ट ईयर मेरे यूनिवर्सिटी. जब उन्होंने देखा कि यार ये बंदा तो गाता भी है और बड़ा अच्छा गाता है, तो मेरा वहीं से एक फ्रेंड सर्कल के एक बढ़ने शुरू हो गया. जब वो बढ़ा तो मेरे लिए फ़ायदा क्या हो गया, मैं दूसरे लोगों से इंटीग्रेट करने में मेरी आसानी हो गई. अलग अलग फील्ड के लोग मेरे पास आते जस्ट बिकॉज उनको पता था कि यार ये बंदा म्यूजिक करता है. जब मेरा म्यूजिक सुनते उसके बाद वो पूछते यार किसके अलावा क्या करते, फिर उनको बताता कि यार मैं टीचर भी हूँ, मैं ये भी काम करता हूँ. मैंने कहा अच्छा सभी है, तो फिर वो ये चीज़ें पूछते. इस तरीके से मेरा एक फ्रेंड सर्कल बढ़ता गया और आज इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो आपके साथ में मैम किरण बैठी हैं वो भी इसी वजह से मेरे साथ हैं कि उनको पता चला कि यार मैं म्यूजिशियन भी हूँ अदर अपार्ट फ्रॉम मैं टीचर हूँ, मैं एक म्यूजिक भी करता हूँ. तो इस चक्कर में मैं लोगों से इंटरेक्ट करने में मेरी आसानी हुई. जी मिस किरण, अरसलान थैंक यू. हमारे पास बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस भी आ रहे हैं. अच्छा अब मैं आपसे थोड़ा सा एकेडमिक पर्सपेक्टिव पे बात करूंगी क्योंकि हमारा जो एरिया जो हम आज डिस्कस कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंस ऑफ म्यूजिक इन एजुकेशन से रिलेटेड. सो आप मुझे ये बताइए कि जैसे भी आपने कम्युनिकेशन की बात की, आपने सोशलाइजेशन की बात की और आपने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताया कि हाउ डिफरेंट पीपल स्टार्टेड टू कम क्लोजर टू यू बिकॉज ऑफ योर म्यूजिक. अब मुझे ये बताइए कि एज अ टीचर हाउ कैन वी इंटीग्रेट डिफरेंट सब्जेक्ट्स थ्रू म्यूजिक. This is something that I want you now to talk about. Or if possible, if you can share certain examples also. You know, most of the listeners or viewers who are there with us, they are teachers. So if you give us these ideas, we can integrate music through music with examples, it will be very easy for us. This is a very concise and precise question and answer. I give an example that if we have a subject which we have no language, we don't know how to do it. We don't know which language is written in which language, we don't know how to read it.
और या मैं किसी जगह खड़ा हूँ और मेरी जो ऑडियंस है, जो स्टूडेंट्स हैं, वो किसी और लैंग्वेज के हैं और उनको मेरी लैंग्वेज समझ में नहीं आती, उनको उर्दू नहीं आती, उनको इंग्लिश भी नहीं आती। अब मेरे पास जो सबसे बेस्ट तरीका है ना, वो यही है कि मैं हर एक उस सब्जेक्ट के हर एक टॉपिक को और चीज़ों को मैं म्यूजिक किसी एक एक म्यूजिकल नोट से रिलेट करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं अपने सब्जेक्ट की बात करूँ, अगर मैं कोई मैथ समझा रहा हूँ, मैथ्स के कुछ चीज़ समझा रहा हूँ और उनको ये बात समझ में नहीं आ रही कि यार इंटीग्रेशन है या डिफ्रेंशिएशन है या ये मल्टीप्लिकेशन की बात हो रही है, तो मैं क्या करूँगा, उस मल्टीप्लिकेशन में जैसे ही वो वर्ड बोलूँगा तो मैं उस पॉइंट पर एक म्यूजिकल नोट प्ले कर दूँगा। जब मैं नोट प्ले करूँगा तो उस बच्चे के स्टूडेंट के दिमाग में वो नोट बैठ जाएगा। जब कभी भी वो नोट प्ले होगा कहीं पर, उसको पता होगा इसका मतलब मल्टीप्लाई। अब अगर मैं डिवाइड की बात करूँगा तो मैं उसके साथ कोई और नोट अटैच कर दूंगा। इस तरीके से करते करते मैं हर एक सब्जेक्ट को एक अलग अलग म्यूजिकल नोट से रिलेट कर दूँ। फायदा ये होगा कि मुझे उनकी लैंग्वेज सीखनी नहीं पड़ेगी, मुझे सिर्फ अलग अलग नोट्स को, अलग अलग पैटर्न्स को उनको बताना है और उनको ये बात समझानी थी नहीं कि यार ये सब्जेक्ट को मैं इस तरह रिलेट कर सकता हूँ। इससे मेरी ऑडियंस को कभी मुश्किल नहीं होगी, इससे मुझे कभी मुश्किल नहीं होगी उनको बात समझाने में, और इंशाल्लाह वो मेरे बड़े काम आएगी, मेरे करियर में भी और मेरे आगे फ्यूचर में। ठीक है, तो आप हमें कुछ बड़े मजे मजे के कमेंट्स आ रहे हैं कि जी आप थोड़ा म्यूजिक प्ले कर दें। हमने कहा हम करेंगे थोड़ी देर में, ताकि ये आइडियाज जो आप समझाने की कोशिश कर रहे हैं वो हमारे दिमागों में बैठ जाए। अच्छा, जब आप अभी इंटीग्रेशन की बात कर रहे थे अरसलान, तो उसी टाइम पे मेरे जहन में एक और सवाल उठा और वो थोड़ा सा रिलेटेड है डिसिप्लिन से। देखिए, जो चीज जितना मैंने समझा है वो म्यूजिक आपको बहुत ज्यादा हद तक डिसिप्लिन सिखाता है, क्योंकि नोट्स की अरेंजमेंट भी तो एक डिसिप्लिन है ना, एक कोरस बनाना भी तो एक डिसिप्लिन है। तो अगर हम नोट्स की अरेंजमेंट की डिसिप्लिन को अपने स्कूल की डिसिप्लिन में, अपने सब्जेक्ट लर्निंग की डिसिप्लिन में अगर इंटीग्रेट करना चाहें तो वो हम कैसे कर सकते हैं? अच्छा, पहले इसको एक काम एग्जाम्पल स्टार्ट लेते हैं कि जब मैंने अपना इंस्ट्रूमेंट सीखना शुरू किया था तो मेरा दोस्त था म्यूज टीचर, मुझे बड़ा गुस्सा आता था और मुझे बड़ा ही अजीब सा लगता था कि यार ये जो चीज़ प्ले कर रहे हैं मुझसे क्यों नहीं होती। एक महीना, दो महीना, तीन महीने गुजर गए, वो इंस्ट्रूमेंट मेरे दिमाग में बैठता ही नहीं। मैंने उससे पूछा यार कि यार देखो, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ और मैं ये ट्राई भी कर रहा हूँ कि जिस तरीके से तुमने मुझे बताया उसको मैं वैसे प्ले करूँ, चीज़ों को देखूँ, मैं उस तरह नोट प्ले करूँ, मुझसे होता नहीं है। उसने मुझे एक बात बोली कि कहा कि यार ये जो फील्ड है ना, दिस रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ डिसिप्लिन। अगर तुम्हारे अंदर कुछ, तुम्हारी शख्सियत में डिसिप्लिन नहीं है ना, और तुम एक चीज़ पर पेशेंट नहीं हो और तुम्हारे अंदर सुकून नहीं है, तुम कभी भी म्यूजिशियन नहीं बन सकते। पहली बात। दूसरी बात, जब कभी भी किसी नोट को या किसी इंस्ट्रूमेंट को प्ले करोगे, जब प्ले करो, ये बात याद रखो कि वो नोट तुम्हारे उंगलियों पे और तुम्हारे दिमाग में बैठ जाना चाहिए और तुम पता होना चाहिए कि ये नोट कब प्ले हुआ, कैसे हुआ, और दोबारा जब प्ले करोगे क्या वही साउंड करेगा नहीं करेगा। ये चीज़ें हमें, मतलब सीखने, जब सीख रहे होते हैं इंस्ट्रूमेंट या कोई भी म्यूजिक सीख रहे होते हैं, तो हमें बहुत कुछ सिखाती है डिसिप्लिन से रिलेटेड। अब अगर मैं इस चीज़ को एजुकेशन से या रियल लाइफ से रिलेट करना चाहूँ तो मैं ऐसे आराम से कर सकता हूँ कि अगर कि क्लास में या किसी भी रूम में भी बहुत सारे ऑडियंस हैं और मुझे उनको इसी तरीके से कंट्रोल करना है, मैं उन ये बात समझ लूँ कि भाई ये सारे अलग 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 म्यूजिकल नोट्स हैं, क्योंकि उनके दिमाग अलग सोच रहे हैं सब बच्चों के, मुझे इन नोट्स को सीखना है, समझना है, समझने के बाद इनको वैसे ही प्ले करना है जैसे इनका दिमाग चलता है। अगर मैंने ये चीज़ सीख ली अपनी रियल लाइफ में, तो यकीन करें कि एक टीचर को बड़ा फ़ायदा होगा, उसको अपने करियर में बड़ा फ़ायदा होगा और इवेंचुअली द टीचर वुड बिकम अ साइकियाट्रिस्ट, आई वुड से, क्योंकि टीचर जो है वो साइकेट्रिस्ट भी होता है, वो बच्चे की मेंटेलिटी पढ़ रहा होता है, समझ रहा होता है चीज़ें। ठीक है, तो I hope अभी हाँ, एक बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट आया है अरसलान, हम जो डिसिप्लिन की बात कर रहे थे वो बेसिकली मेंटल डिसिप्लिन, अरेंजमेंट ऑफ आइडियाज, अरेंजमेंट ऑफ थॉट्स एंड टेकिंग दोज अरेंजमेंट्स इनटू आवर स्कूलिंग और एजुकेशन, ये हम इसकी बात करें। लेकिन वन ऑफ आवर व्यूअर्स हैज रेज्ड अ कंसर्न हियर कि हाउ मच डिसिप्लिन डू यू फाइंड इन कॉन्सर्ट्स इन कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज, वहां कौन सा डिसिप्लिन हम देखते हैं, तो दैट इज अ डिफरेंट फॉर्म ऑफ डिसिप्लिन। सो इसके बारे में अगर आप इसके बारे में कुछ शेयर करें प्लीज। अच्छा, वहां पर क्योंकि जो बेसिकली जो कॉन्सर्ट्स वगैरह जो अरेंज किए जाते हैं या किसी भी एक वेन्यू में पब्लिक जमा कर होती है और एक बैंड पर चढ़ता है,
तो वो वैसे ही इतने हाइप्ड अप होते हैं म्यूजिक को सुनकर के, उनमें वो डिसिप्लिन का जो एक फैक्टर होता है ना वो वैसे ही गायब हो जाता है। क्योंकि मुझे ऐसा फील होता है कि अगर कभी आप कोई कॉन्सर्ट आपने आपने किसी ने अटेंड किया हो, तो वहाँ पर जो लोग आते हैं जो फ्रंट में खड़े होते हैं बेसिकली आपको सुनने के लिए आते हैं। जब उनको पता चलता है कि आप एक बैंड, एक प्रॉपर बैंड ऊपर जो स्टेज पर आया है वो प्रॉपर एक बैंड है और वो जो जो चीज़ प्ले कर रहा है वो अपने काम में माहिर है, तो वो पब्लिक जो जो कॉन्सर्ट में एंटर होने से पहले पहले जो उनमें डिसिप्लिन नहीं था वो इवेंचुअली खुद बहुत डिसिप्लिन हो जाए क्योंकि आपको सुनने लगे। देखा होगा कि जो जो टॉप बैंड्स होते हैं जब वो पब्लिक से बोलते हैं कि प्लीज ब्रिंग आउट योर सेल फोन्स टू रिकॉर्ड, वो फौरन की बात सुनते हैं। इसका मतलब ये है कि उनमें वो डिसिप्लिन से तब आता है जब उनको पता हो कि सामने जो बैंड जो जो खड़ा हुआ है वो वाकई अपने काम में माहिर है। लेकिन अगर एक ऐसा बैंड स्टेज पर चढ़ा है जिसको अपने बात पता ही नहीं है, जो अपने काम में माहिर ही नहीं है और वो अजीब अजीब चीज़ें प्ले कर रहा हो, उस सिचुएशन में आप उस पब्लिक को डिसिप्लिन कभी नहीं कर सकते। मैंने ये दोनों फेज देखे इसलिए मैं दोनों फेज आपको बता सकता हूँ। बिल्कुल, वेरी राइटली सेड। अच्छा, नुमान का एक कमेंट है अरसलान, क्योंकि आप डिसिप्लिन पे बात कर रहे थे, तो नुमान ने कमेंट में लिखा है कि विद डिसिप्लिन टाइम मैनेजमेंट इज आल्सो प्रैक्टिस व्हाइल प्लेइंग म्यूजिक। तो टाइम मैनेजमेंट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्किल, तो इसके बारे में इफ यू वुड लाइक टू से एनीथिंग। अच्छा, अब म्यूजिक से टाइम रिलेटेड, हाँ खैर ये कर सकते हैं कि अपने पास हम एक खैर मैंने आपको अभी एक फैक्टर बताया कि वो जो दिमाग में जो आपकी क्लॉक चल रही होती है वो भी एक टाइम मैनेजमेंट का हिस्सा है। आपको ये बात पता होती है और अभी वो समझ रहे हैं कि अगर मैंने कोई नोट ज़्यादा प्ले किया कितने बार किया और कितने टाइम बार किया वो हमें उससे समझ में आता है टाइम मैनेजमेंट। अच्छा, उसके अलावा जब हम म्यूज़िक प्ले कर रहे होते हैं, ये बात आप लोग आप भी मुझसे इत्तेफाक करेंगे कि जब कभी हम म्यूज़िक प्ले करते हैं तो या सुनते हैं तो हम ये बहुत टाइम के लिए भूल जाते हैं कि हमने म्यूज़िक कितने टाइम तक प्ले सुना है। वो बात सही है कि ये जो कह रहे थे कि साहब के हम लोग इमेजिनरी वर्ल्ड में एंटर हो जाते हैं और हमें अजीब अजीब चीज़ें नज़र आने लगती हैं, ऐसा नहीं होता। लेकिन हाँ, ये बात सच है कि हम लोग इमेजिनरी वर्ल्ड में चले जाते हैं म्यूज़िक सुन के। वो डिपेंड करता है कि आपके आपको क्या क्या पसंद है क्या नहीं पसंद। अच्छा मैम किरण, मेरे पास एक दोस्त मौजूद है इस वक्त जो वो खुद भी एक बहुत अच्छा म्यूजिशियन है और मेरा बहुत अच्छा दोस्त, मेरे साथ जो जहाँ मैं काम करता जॉब करता हूँ वहाँ पर ही मेरे साथ पढ़ाता भी है और ख़ुद भी एक बहुत अच्छा गिटारिस्ट भी है। इसका नाम बिलाल है अल्हम्दुलिल्लाह और ये बहुत अच्छा गिटारिस्ट है, तो मैं आपको चाहता हूँ आप इससे कुछ सुन लें। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम बिलाल, वेलकम। आप इतने शॉर्ट नोटिस पे अरसलान मेरे कहने पे अरसलान बिलाल अस्सलाम वालेकुम वेलकम, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ऑन सच अ शॉर्ट नोटिस। मैंने अरसलान को पकड़ा, अरसलान ने आपको पकड़ा, थैंक यू। आप लोगों के जस्ट अ मिनट, हम थोड़ा सा ये ब्रेक ले रहे हैं कुछ बिलाल को शेयर करने के लिए एंड देन एवरीबॉडी आई एम आल्सो लेफ्ट विद फ्यू क्वेश्चंस एंड योर क्वेश्चंस विल डेफिनेटली बी आंसर्ड एट द एंड। We still have time, so don't worry. Bilal, over to you. Please play something, make us happy, make us feel relaxed, and then Arsalan will continue with our questions. Thank you.
जी जनाब, तो थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं यहाँ। अच्छा जी बिलाल, थैंक यू, आपने प्ले किया। थोड़ा सा आवाज जो थी वो थोड़ी क्लियर मुझे नहीं आ रही थी, बट थैंक यू वेरी मच, इट वाज अ नाइस ब्रेक। सो लेट्स क्विकली कम अप विद द क्वेश्चंस। अर्सला, आप दोनों मिलके हमें रिस्पॉन्ड करें और फिर हम क्वेश्चंस के बाद दोबारा से आपके लाइव म्यूजिक पे आते हैं, ठीक है? तो अर्सला, एक सवाल जो बहुत इम्पोर्टेंट किया जा रहा था, जो मैं आपसे बार बार पूछ रही थी, वो ये था कि जैसे अभी हमने एक छोटा सा ब्रेक लिया, एक पॉज लिया, एंड इट रियली रिलीज्ड our stress and we all got very excited when we were listening to music. So something about how do you think it helps in releasing stress? Numan, hamare ek viewer ne pehle hi ye baat kahi thi ki music is a great source of releasing stress. I myself has experienced and practiced it several times. But school mates, specifically in educational institutions, our children, our students are so occupied with work. So how do you think this particular element will help them relax, you know, at several times? अच्छा, हम ये बात समझते हैं कि आज ये जो दुनिया है, जो 21st सेंचुरी है, इसमें हमारे पास जो स्टूडेंट्स हैं, किसी भी लेवल के, यूनिवर्सिटी लेवल के हों या स्कूल लेवल के हों, उनका एंग्जाइटी और स्ट्रेस लेवल जो है वो उतना ही है जितना 1970s या 60s में जो मेंटल पेशेंट्स होते हैं उनका था। अगर इस चीज़ को हम लोग ओवरकम करना चाहते हैं और इसको हम ये समझते हैं कि ये एक बहुत बड़ा मसला है, ये बिल्कुल सच है कि हमने अपने बच्चों की या अपने स्टूडेंट्स की या हमारे घर में जो जितने भी लोग मौजूद हैं, हमने उनके मेंटल स्ट्रेस के बारे में सोचना छोड़ दिया है और ये बहुत गलत चीज़ है। हमें इस चीज़ को समझ कर लाजमी इसकी कोई ना कोई रेमेडीज निकालनी चाहिए। मैं अपनी बात करूँ तो मेरे लिए, मैंने जब जब मैंने म्यूजिक किया है, मुझे जब मैं दिन में कितना भी थका आ रहा हूँ या मैं कुछ भी काम कर रहा हूँ या मैं कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स की वजह से कहीं फंस गया, उसमें मुझे एक बात पता होती थी कि अगर रात में मेरे पास 2 या 3 घंटे हैं, मुझे मालूम है कि मैं कुछ भी गाना रिपीट करूँगा या मैं जाऊँगा अपने जैम रूम में दोस्तों के पास, 3-4 घंटे मैं म्यूजिक करूँगा, मेरा दिमाग ऑटोमेटिकली जो जिस वजह स्ट्रेस में था वो खुद बहुत जगह पर आ जाएगा। जो आपका जो ब्रेन ना, ये ब्रेन जो है उन चीज़ों की तरफ ज़्यादा जल्दी रिएक्ट करता है जिसपे आपको ज़्यादा शौक हो काम करने का। और अगर आपको पता हो कि आप किसी चीज़ में बहुत अच्छे हो उस पर्टिकुलर चीज़ में, आप वही काम करो जो आपको पसंद हो। अगर आप बच्चे को ये बात बता दें या समझा दें कि म्यूज़िक जो है आपको, आपके ब्रेन सेल्स को और आपको बहुत मदद करता है आपको फास्ट चलने में या आपको आपको आगे बढ़ने में, यकीन करें कि वो जो उसका स्ट्रेस लेवल है वो ऑटोमेटिकली डाउन होने लगेगा। सिर्फ 1-2 महीने की क्लासेस लेने के बाद, म्यूजिक से रिलेटेड जो वो गिटार या किसी का इंस्ट्रूमेंट प्ले करना चाहता है, आप खुद फील करेंगे कि वो आपका जो बच्चा है घर में या उसके स्कूल में जो भी बच्चा है, ऑटोमेटिकली उसके तबीयत में, उसके सोच में, उसके कामों में ऑटोमेटिकली ठहरा होने लगेगा, वो खुद सुकून में आने लगेगा। और एक वक्त ऐसा आएगा कि वो बात जो जिस वजह से, जिस फैक्टर की वजह से वो परेशान था या जो चीज़ थी वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाए। लेट अलोन बी दैट रीज़न के नुमान जो आप पर बात कर रहे थे कि हम लोग किसी कुछ वजूहत की वजह से हम किसी और इमेजिनरी वर्ल्ड में चले जाते हैं, तो अगर वो रीज़न भी है, ये कोई स्टूडेंट यूनिवर्सिटी लेवल पर अगर उसके पास वो रीज़न भी है कि बहुत वो हार्ट ब्रोकन है, तो यकीन करें अगर वो म्यूज़िक करना जानता है वो बहुत ईजीली इस काम को ओवरकम करके आगे बढ़ जाएगा, अगर तो वो जानता है। This is what I feel, this is what I have been doing, and what I always do. मैं जो मुझे म्यूजिक पसंद होता है मैं वही म्यूजिक करता हूँ और उससे मुझे बड़ा फायदा होता है। Thank you. जी मिस किरण। Alright, thank you, Arsalan. अच्छा जी, ये तो कुछ questions थे जो मेरे questions थे। अब हम थोड़ा थोड़ा आगे की तरफ बढ़ रहे हैं क्योंकि we have about 15 minutes. So let's take few comments from everybody. एक बहुत interesting सवाल जो अरसलान आपके लिए आया है वो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपने कहा कि म्यूजिक इज बियॉन्ड प्लेइंग पियानो एंड सिंगिंग, इट्स नॉट जस्ट लर्निंग 2 or 3 notes. तो आप ऐसी कोई स्ट्रैटेजी, ऐसा कोई आइडिया आपके जहन में हो विच यू वुड लाइक टू शेयर विद ऑल ऑफ अस, दैट हाउ कैन वी कन्विंस आवर स्कूल लीडर्स, आवर प्रिंसिपल्स, आवर मैनेजर्स, यू नो द वन हु ओन्स आवर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस टू इंक्लूड म्यूजिक एज एन इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट, नॉट एज अ लाइक यू नो नॉट एज अ लेजर but as a mainstream schooling system,
कि हम कैसे स्टूडेंट्स में म्यूजिक के जरिए स्किल्स भी डेवलप करें, डिसिप्लिन भी डेवलप करें, रिलैक्सेशन भी दें और इस सोर्स ऑफ इनकम भी, व्हाई नॉट, हम क्यों नहीं इसको एज अ सोर्स ऑफ इनकम देखते हैं, ठीक है? तो स्कूल्स को हम किस तरह कन्विंस करें, आप क्या सजेस्ट करेंगे? अच्छा, इसका जवाब मैं एक, एक, एक सर्वे से देता हूँ। एक आपका नॉर्वे में किसी यूनिवर्सिटी ने सर्वे कंडक्ट किया। उन्होंने क्या करा, उन्होंने दो अलग अलग स्टूडेंट्स जो यूनिवर्सिटी लेवल के स्टूडेंट्स थे उनको उन्होंने कंसिडर किया, और एक वो बच्चा था जो रेगुलर म्यूजिक क्लास लेता था और एक वो स्टूडेंट था जो नॉर्मल था, वो सिर्फ एजुकेशन मतलब लेता था, उसके भाई म्यूजिक का कोई बैकग्राउंड नहीं था, सीखता नहीं था। जब उन दो स्टूडेंट्स को उन्होंने सामने रखा और उनको अलग अलग टेस्ट दिए मैथ्स से रिलेटेड, इंग्लिश से रिलेटेड, दे फाउंड आउट जो स्टूडेंट म्यूजिक सीखता था और करता था उसकी एनालिटिकल स्किल्स, उसकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स, उसकी लर्निंग स्किल्स, वो सब उस बच्चे से ज़्यादा थी जो एक नॉर्मल लर्नर था। हम अपने जो हमारे उसकी जो ब्रेन डेवलपमेंट थी उस बच्चे की जो म्यूजिक सीखता था वो काफ़ी टाइम ज़्यादा थी वो स्टूडेंट से जो नॉर्मल बच्चा था जो म्यूजिक नहीं करता था। तो मेरे ख्याल से हम अपने जो लीडर्स हैं या अपने प्रिंसिपल लेवल के जो लोग हैं हम उनको बिल्कुल ऐसे कन्विंस कर सकते हैं कि अगर कोई स्टूडेंट आपको ऐसा फील हो रहा हो कि उसमें डिसिप्लिन नहीं है, उसमें सीखने की कोई पावर नहीं है या कोई पढ़ना नहीं चाहता, उसको सिर्फ इतना बता दें, उसको सिर्फ उनको से इतना गाइड कर दें कि अगर बेटा तुम इस म्यूजिक की दुनिया में अगर आ जाओ तो हो सकता है तुम इन तमाम स्ट्रेस और तमाम प्रॉब्लम से दूर निकल जाओ। और मेरे मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अब तक जो देखा है ऐसा 110% होता है कि जो स्टूडेंट किसी चीज़ में लैग करता है वो ऑटोमेटिकली अच्छा होने लगता है चीज़ों में जब वो इस म्यूजिक की तरफ आता है। तो स्कूल्स को अर्जला अभी भी अगर मेरे जहन में यही सवाल है कि अगर मैं एक स्कूल बना रही हूँ, ठीक है, मैं एक कंस्ट्रक्टिविस्ट टीचर या कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच की मालिक इंसान हूँ, तो मुझे नज़र आता है कि ये स्किल्स स्टूडेंट्स की लर्निंग में बहुत इंपॉर्टेंट है अदर देन द मेन स्ट्रीम स्कूलिंग। मेरे नज़र में जो मॉड्यूल्स हैं जिसे मैं लर्निंग मॉड्यूल्स के तौर पर जानती हूँ या स्किल बेस्ड लर्निंग के तौर पर जानती हूँ वो एक इंटीग्रल कंपोनेंट है, लेकिन जो हमारी मेन स्ट्रीम स्कूलिंग है वो इन सब्जेक्ट्स को, इन एरियाज को इम्पोर्टेंस नहीं देती। ये एक अलमिया है, आई थिंक वी ऑल आर एक्सपीरियंसिंग दिस, राइट? सो कलेक्टिवली एज टीचर्स, मैं, आप, जो मेरे ऑडियंस यहाँ पर है, हम सब मिलके ऐसा क्या एक प्लान ऑफ एक्शन डेवलप करें कि जो हम लेकर जाएं स्कूल्स के पास और उनको समझाएं कि द इम्पोर्टेंस ऑफ स्किल बेस्ड एजुकेशन इज एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट। हम उन स्टूडेंट्स से वो चीज़ नहीं ले सकते, वो हमें लेना बहुत ज़रूरी है, राइट? तो कुछ इस बारे में अगर आप सोचें, एंड आई थिंक आई एम रेजिंग दिस क्वेश्चन टू ऑल माय व्यूअर्स एज वेल, प्लीज फील फ्री एवरीबॉडी, राइट? आई एम रियली रेजिंग दिस क्वेश्चन एंड आई वुड रियली लाइक योर सपोर्ट, थिंक अबाउट इट, हाउ कैन वी कम अप विद अ प्लान ऑफ एक्शन टुगेदर, पीपल हु हैव अ डिफरेंट अप्रोच टू एजुकेशन। एजुकेशन एटलीस्ट फॉर मी इज नॉट द सब्जेक्ट्स, द कोर सब्जेक्ट्स दैट वी आर स्टडिंग एंड ऑल्सो इन पॉकेट्स, आई मीन दे आर ऑल इन कंपार्टमेंट्स। Why not to give our students skill-based education? Why can't we think on the lines of developing entrepreneurs from our skills, from our school? हम क्यों बच्चों को छोटे से एज से ही क्यों ना उनके अंदर स्किल डेवलपमेंट करें? तो इन सब चीज़ों के लिए मैं ज़रूर चाहूँगी कि मेरे ऑडियंस एंड स्पेसिफिकली माई व्यूअर्स हु आर हियर, थिंक अबाउट इट। आज हमने एक छोटी सी काविश की है, हमने कोशिश की कि हम एक डिफरेंट एस्पेक्ट को हाईलाइट करें जिसे इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता। मेरी कोशिश यह है कि मैं और इस तरह के बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स को लेकर आऊँ, आप लोगों के साथ शेयर करूँ। प्लीज़ एवरीबॉडी, आई वुड रियली अप्रिशिएट इफ़ यू कैन कम अप विद योर आइडियाज, शेयर विद अस हियर, सी हाउ कैन वी एक्चुअली ब्रिंग अ चेंज इन द स्कूलिंग सिस्टम, बिकॉज दिस इज द नीड। इट्स नॉट ओनली दैट म्यूजिक इज समथिंग दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, any skill. मैं क्यों अपने स्टूडेंट्स को कारपेंट्री नहीं सिखा सकती? आई मीन व्हाट इज द डिफरेंस, व्हाट इज द डिफरेंस कि मैं अगर अपने बच्चों को, मैं उनको इलेक्ट्रिशियंस की ट्रेनिंग क्यों नहीं दिला सकती? मुझे तो नहीं आता। मैं क्यों अपने स्टूडेंट्स को डिफरेंट काइंड्स ऑफ म्यूजिक नहीं सिखा सकती जिससे वो एक सोर्स ऑफ अर्निंग कर सके? अगर वो मुझे हेल्प कर रहे हैं लर्निंग में तो दैट्स आइसिंग ऑन द केक, एंड इफ आई एम लर्निंग टू अर्न एंड सर्वाइव, बहुत अच्छा कमेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट है उमा।
अगर मैं अपने स्कूल में म्यूजिक की प्रॉपर तालीम दूंगी तो क्लास वन से दोबारा, अगर मेरा स्कूल जिंदगी में इंशाल्लाह कभी बना तो 100% दिस इज गोइंग टू बी अ पार्ट, बिकॉज़ आई एम अ वेरी आई होप सो, लेट्स सी. सो आई थिंक वी हैड सम वेरी वेरी इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशंस एंड आई एम स्टिल वेटिंग फॉर पीपल्स रिस्पॉन्सेज. वी स्टिल हैव अबाउट 5 minutes. So by the time, Arsalan, we get some comments, can we have some live music, please, yes, for my viewers? कुछ play करें आप, हम कुछ गाते हैं. अच्छा, मैं भी थोड़ा बहुत गा लेता हूँ, वैसे आपको बताऊँगा. चलिए, मुझे भी थोड़ा कुछ share करें. Share कीजिए, please. जी बिल्कुल. अच्छा, वैसे अगर आप चाहें, आप लोग चाहें तो कमेंट में लिख सकते हैं आप क्या सुन रहे हैं. अगर चाहे तो Right. Thank you. I think this was very, very, very interesting. Very interesting, Arsalan. Thank you very much. We have almost come to the end. Let me just quickly conclude what we have discussed today. Just one answer that I want to give to one of my viewers. देखिए, जब भी हमारा mind distract होता है music से, देखिए distraction के लिए हमेशा याद रखिए कि there are various. Could you please share some platforms so where people? अभी हम लेते हैं आपका जवाब भी. जी, आपका सवाल लेते हैं. देखिए, आपका एक सवाल जो पहले आया था एसन, वो सवाल ये था कि जी हमें डिस्ट्रैक्शन होता है म्यूजिक से. देखिए, साइकोलॉजिकली लेट मी टेल यू, डिस्ट्रैक्शन के लिए देयर आर सर्टेन एक्टिविटीज, यू नो, जो मेंटल स्ट्रैटेजीज होती है, टेक्निक्स होती है जो आप करते हैं. म्यूजिक इटसेल्फ इज अ सोर्स ऑफ डिस्ट्रैक्शन. जब मैं या आम आप अगर उसकी रिसर्च पढ़ी है म्यूजिक की, तो जब आप बहुत स्ट्रेस्ड होते हैं तो इट इज अ सोर्स ऑफ डिस्ट्रैक्शन. इट टेक्स यू अवे फ्रॉम ऑल द नेगेटिविटीज एंड टेक यू टू अ पॉजिटिव जोन, राइट? इसीलिए सिमिलरली व्हेन यू आर इनटू एन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, द अमाउंट ऑफ स्ट्रेस दैट यू हैव, इट जस्ट वाइप्स इट ऑफ, टेक्स इट अवे.
Similarly, when you are getting distracted by the music you are listening, now psychologically it has been proven that any music that takes your thoughts away, you need to change the music genre. Yeah, आप करके देखिए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट द काइंड ऑफ म्यूजिक दैट यू आर कंटिन्यूअसली लिसनिंग एंड इट इज डिस्ट्रैक्टिंग योर माइंड एंड यू आर नॉट एबल टू फोकस ऑन एजुकेशन. ट्राई इट एज अ स्ट्रेटजी. आई एम टेलिंग यू, जस्ट डू इट एज अ पायलट एंड देन यू विल कम टू नो. चेंज योर जॉनरा ऑफ म्यूजिक दैट यू आर लिसनिंग एंड यू विल सी दैट समहाउ द अदर योर माइंड, बिकॉज यू सी हमारी माइंड की भी ऐसा एक कैपेसिटी है. जब आप एक ही नोट को, एक ही म्यूजिक को, एक ही बीट को बार बार सुनते हैं तो वो सैचुरेशन पॉइंट पे चला जाता है. जब वो सैचुरेशन पॉइंट पे चला जाता है तो फिर डिस्ट्रैक्शन होती है. राइट, इट्स जस्ट लाइक इन एम्प्टी ग्लास, यू आर पोरिंग वाटर एंड वंस इट विल फॉल आउट, क्योंकि उसकी कैपेसिटी. तो चेंज द मोड. व्हेन यू विल चेंज द मोड, यू विल सी दैट यू विल बी एबल टू कॉन्सेंट्रेट. दैट इज वन थिंग एंड आई थिंक आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन. नाउ कमिंग टू हुमा'स क्वेश्चन, वेरी इंटरेस्टिंग हुमा, कुड यू प्लीज शेयर अरसलान सर्टेन प्लेटफॉर्म्स फ्रॉम वेयर पीपल कैन लर्न म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स. मेरा खुद का एक दोस्त है, एक खमाज अकेडमी के नाम से फेसबुक का पेज भी है, खमाज के नाम से, KHAMAAJ, तो उस नाम से वो अकेडमी रन कर रहा है. बहुत ही फीजिबल है, बहुत आसान है और बहुत एक्सपेंसिव भी नहीं है. अगर आप वहाँ जाएं और मेरा सिर्फ रेफरेंस दे दें कि अरसलान की रेफरेंस आए, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह वो आपको उसके पैकेजेस भी बहुत बहुत रिलियन कर देगा और बहुत अच्छे तरीके से सिखाता है, बहुत बहुत लर्नड है. इसके अलावा हमें मालूम है कि हमारे पास नापा है, जो नापा आपको हर किस्म की स्किल सिखाता है, म्यूजिक भी सिखाता है, आपको एक्टिंग भी सिखाता है, आपको परफॉर्मिंग आर्ट सिखाता है बेसिकली. तो आप वहाँ जाके सीखना चाहें तो वो भी सही है, वो बेसिकली आपको डिग्री भी देंगे कि आप यहाँ से ग्रेजुएट हैं नापा से. ये दो अच्छे प्लेटफॉर्म मैं आपको बता सकता हूँ. इसके अलावा अगर आपको सिर्फ और सिर्फ गिटार ही सीखना है, तो हमारे पास एक इस वक्त कंट्री का जो बहुत मशहूर तरीके गिटारिस्ट है, दैट इज फराज अनवर. वो आजकल लाइव सेशंस पे आकर आपको सिखा रहा है. इंस्टाग्राम पे आप उसको सर्च कर लें, फराज अनवर को. वो आपको गिटार की पूरी पूरी क्लासेस भी देगा और आपको ये बताएगा कि आप किस किस टाइम. अच्छा, मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताऊं, हर इंस्ट्रूमेंट को प्ले करने का भी एक टाइम. अगर आप गिटार को या पियानो को बिल्कुल फ्रेश उठते ही मॉर्निंग में बजाएंगे, वो उस वक्त एक अलग ही फील देगा. जब आप शाम के वक्त उसको प्ले करेंगे, उसी स्केल को, उसी नोट को अलग फील देगा. और जब रात में बिल्कुल आइसोलेशन में और बिल्कुल सॉलिट्यूड पॉइंट पर आकर आप उसको प्ले करेंगे, तो तब वो आपको एक अलग किस्म की इंस्पिरेशन भी देगा. तो ये बात आप समझिए कि ये म्यूजिक को प्ले करना और उसको सुनने के भी अलग अलग टाइम्स हैं. ठीक है, आई होप आई हैव आंसर्ड इट करेक्टली. यस, थैंक यू वेरी मच अरसलान. आई थिंक इट वॉज इंडीड एन एक्सलेंट सेशन. पीपल, द व्यूअर्स हु हैव जॉइंड मी टुडे वुड हैव डेफिनेटली लर्नड something and really they would have enjoyed your session. Let me quickly come to the wrap up. Everybody, thank you very much for joining. This was one of the first effort by the Skillers Education Consultancy to bring in something which is not a part of mainstream schooling. मेरी कोशिश और हम सब की, जो मेरे लाइक माइंडेड कॉलीग्स हैं जो स्किलर्स का पार्ट है, हम सब की ये कोशिश है कि हम कुछ ऐसा लेकर आए जो मेन स्ट्रीम स्कूलिंग से हटकर है, लेकिन स्टूडेंट्स के लिए उतना ही मीनिंगफुल है जितनी कि मेन स्ट्रीम स्कूलिंग के सब्जेक्ट्स. ये एक स्किल बेस्ड लर्निंग का प्लेटफॉर्म है. स्किलर्स का लव्स का मतलब है स्किल बेस्ड लर्निंग एंड दिस इज व्हाट वी आर ऑल रियली रियली pushing for and working hard to introduce new areas. So this was my very first effort of inviting a person who has knowledge of music, and that person Arsalan has shared it very well with you. We will be coming up with a number of other professionals in different fields who are not actually from mainstream but have a lot of knowledge and education about that particular. So very soon we will be having a session, probably next week or so, on gardening and education, importance of gardening and education. बिल्कुल. तो ये इस तरह के वो एरियाज हैं जो मैं आप लोगों के लिए लाना चाह रही हूँ. फिजिकल एजुकेशन को मैं लाना चाह रही हूँ, मैं टेक्निकल एजुकेशन को आपके प्लेटफॉर्म पे लाना चाह रही हूँ, मैं वोकेशनल एजुकेशन को लाना चाह रही हूँ, बिकॉज दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एरियाज. वी हैव एक्चुअली पुट देम इन द बैक बर्नर. दिस इज द नीड ऑफ द टाइम. हमें मैथ, साइंस, इंग्लिश, उर्दू, सोशलिस के अलावा स्किल बेस्ड लर्निंग की अशद जरूरत है टू सर्वाइव. We need to have entrepreneurs, and this is what my team and myself from the education, Skillers Education Consultancy is striving for. Introducing, ensuring, educating people about skill-based learning. And this was our first, very, very first attempt.
if there were any mistakes, please forgive us. Everybody pardon us, but we will definitely be having more sessions like this. Thank you very much for staying connected. I hope you all enjoyed. I hope it was a good session. I will meet you all next week, inshallah, with something. And I would like to appreciate your efforts. अपने प्लेटफॉर्म से एक अनाउंसमेंट और करना चाहती हूँ. आई हैव इंट्रोड्यूस्ड अ न्यू स्ट्रेटजी वेयर आई एम इंट्रोड्यूसिंग यूथ एंड यंग टैलेंट. अरसलान इज वन ऑफ देम. आई विल बी हैविंग अ नंबर ऑफ न्यू potential people who have the skill, who have the caliber, who have, you know, a lot of, I would say, vision for the new shape of education. Education ko hum kis tarah tabdeel karenge. So if you people, anybody who's listening to me is interested, if you have any skill, if you have potential capabilities, you would like to showcase your skills, please feel free to contact Skillers Education Consultancy. We will definitely be taking you on board and showcasing your talents. Thank you very much, everybody. With this, we come to an end. Allah Hafiz. Stay happy. Please spread positivity around. And please take care of yourselves in this situation. Allah Hafiz. Allah Hafiz.